तो हेलो गाइस, तो आज हम ड्राइविंग कर रहे हैं। तो आइए चलते हैं। देख सकते हैं आप, ये देख सकते हैं, ये कार है, इसके अंदर एक बंदा भी बैठा है। ये हम इसको देख सकते हैं। इसको हम करीब से भी दिखा सकते हैं, हम देख सकते हैं आप। ये देखो, मैप के साथ साथ चलेंगे। जहाँ पे मैप चल रहा है, यहाँ पे देख सकते हो आप, मैप चल रहा है। सड़क की ओर ही जा रहे हैं। तो ये देख सकते हो, गाड़ी फुल 100 की स्पीड में चल रही है। अभी 111 ये गाड़ी की भी टक्कर मार दी। अब पुल के ऊपर जा रही है, ये देख सकते हो इधर। ये वापिस से सड़क आ चुकी है। बहुत ही शानदार गेम है ये। कार का कलर भी चेंज कर सकते हैं। ये देख सकते हो आप, सिलेटी कलर हो रहा है। अभी भी हम मैप के अनुसार ही चल रहे हैं। तो दोस्तों, अब हम करें हार्ड वर्किंग।
ये देख सकते हैं इधर से ट्रेन भी जा रही है। ये देख सकते हैं। तो दोस्तों अब हम कर रहे हैं ऑयल ट्रक। ये देख सकते हैं, ये ऑयल ट्रक है। ये देख सकते हैं, ये ऑयल का ट्रक है। ये देख सकते हो अलग अलग हॉर्न भी बज रहे हैं। ये 10 प्रकार के हॉर्न होते हैं। ये हमारी कट तो ये देख सकते हो आप, ऑयल ट्रक नाम आ चुका है।